नमस्कार मित्रों, आज मैं जिस टॉपिक पे आपसे बात करना चाह रहा हूँ ये टॉपिक है कफ सिरप। कफ सिरप कई प्रकार के होते हैं। गिरलिंटस होते हैं, बेनाडिल होते हैं। इसके अलावा भी जो है आपको ढेर सारा कफ सिरप है, जैसे टीसिलिक्स है और भी ढेर सारा है। लेकिन आज मैं जिस कफ सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ ये कफ सिरप बहुत ही यूजफुल और कोविड के समय में कोविड से निकले पेशेंट के लिए, जो पेशेंट पॉजिटिव थे अभी निगेटिव हो चुके हैं फिर भी कफ के प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही वेरिएबल्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट कफ सिरप है जो कि अक्सर डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये है बेनाडिल कफ सिरप। देखिए ये बेनाडिल कफ सिरप हो गया, जो कि मार्केट में इजीली किसी भी मेडिकल शॉप में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। आपका नियरेस्ट मेडिकल शॉप जो भी हो वहां खोजिएगा तो बहुत ही आसानी से ये मिल जाएगा आपको। अगर मैं इसके कंपोजिशन का बात करूं तो इसका कंपोजिशन है डाइफेनाइल हाइड्रोमीन हाइड्रोक्लोराइड्स, अमोनियम क्लोराइड्स, सोडियम सिट्रेट एंड इथेनॉल। इथेनॉल नाम से ऑल ग्रुप का बोध होता है, जो कि एक अल्कोहलिक ग्रुप है। ऑल जिसमें भी लगा होता है, इथेनॉल, मिथेनॉल, ये सब जो है सब अल्कोहलिक ग्रुप का ही फॉर्मेशन है, अल्कोहलिक ग्रुप का ही एक पार्ट है। अल्कोहलिक ग्रुप का अगर हम चर्चा करें तो अल्कोहलिक ग्रुप से बिलोंग करता है। अल्कोहल उसका मीन्स होता है अल्कोहल आप हम लोग सभी आदमी जानते हैं। अल्कोहल की मात्रा इसमें होती है, अल्कोहल की मात्रा होने की वजह से इसे बच्चों के लिए कंपनी की तरफ से ही बैन कर दिया गया है कि आप अगर 0 से लेकर 2 साल तक का आपका बच्चा है तो भूल से भी ये कफ सिरप उसे नहीं पिलाएं। कई पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो सोचते हैं जो नहीं, ये जो है सो कोई टैबलेट है और 200 mg का है, अगर बच्चा को देना है तो चलिए उसे 4 टुकड़ा में डिवाइड कर देते हैं और वो जो है सो हम उस बच्चा को एक टुकड़ा दे देते हैं। 50 mg का डिमांड है तो 50 mg उससे कंप्लीट हो जाएगा। वैसे गार्जियन, वैसे पेरेंट्स से मैं अनुरोध करना चाहूंगा कि इस कफ सिरप पे लिखे हुए कंपनियों के द्वारा जो लिखा गया है सो सुन लीजिए। नॉट टू बी यूज्ड फॉर चिल्ड्रेन बिलोंग टू ईयर्स ऑफ एज विदाउट मेडिकल एडवाइस। 2 साल से नीचे के बच्चों को अपने नियरेस्ट डॉक्टर से संपर्क करें, इसके बाद ही दे या नहीं दे, पूर्ण रूपेण लिखा गया है। क्योंकि इसमें अल्कोहल का मात्रा है, अल्कोहल से स्लीपिंग आता है और छोटे बच्चे में यह आपके लिए घातक हो सकता है, खतरा भी ला सकता है। इस चीज को ख्याल करते हुए कंपनी ने अपना डिक्लेरेशन दे दिया है। ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो 2 साल से 5 साल तक के बच्चों के लिए भी डोजेज क्लियर कर दिया है कि 1 और 2 टी स्पून फुल 2.5 ml से लेकर के 5 ml आप अकॉर्डिंग टू एज और नियरेस्ट डॉक्टर के संपर्क से आप जान लीजिएगा क्या वेट है बच्चा का आपका, तो उसके अनुसार चलेगा। अगर आप 10 साल से फाजिल हैं तो आप 10 ml भी ले सकते हैं। 6 से लेकर 12 साल के लिए 1 टीस्पून फुल्स 5 ml, 1 चम्मच में 5 ml आता है जो आपको लेना है। इस टाइप से जो है सो डोज क्लियर किया हुआ है। यहाँ पे आप देख लीजिएगा, ये सारा डोज के बारे में यहाँ कंपनी आपको जो है सो दे दिया है, इसको पढ़ लीजिएगा, तो उसके अनुसार आप ले सकते हैं। और सबसे पहले आप कोशिश कीजिए जो आपका कोई नियरेस्ट डॉक्टर है तो उससे सलाह जरूर ले लें, इसके बाद ही इसका उपयोग करें। अगर नहीं है तो पर भी आप ये कंपनियों के द्वारा जो डोजेज निश्चित किया गया है इस ब्रांड पे, उसको देख करके भी आप इसका उपयोग तभी आप करें। ठीक है। और ये मुख्य रूप से काम किस में आता है, इसमें ये भी क्लियर कर दिया गया है कि ये आपको जो है खांसी, सर्दी और गले में खराश, सर्दी खांसी के साथ अगर गले में खराश होता है तो आप इसे आराम से यूज कर सकते हैं और बहुत ही फायदा पहुंचाता है। ये गले में खराश की समस्याओं कुछ दिनों से बहुत लोगों में पाया जा रहा है। जरा सा भी सर्दी कफ होता है, नाक जाम होने की समस्या, गले में खांस की समस्या, ये सारी होती है।
तो इसीलिए इस पर क्लियर कर दिया गया है कि गले में खरांश के लिए भी ये बहुत ही लाभकारी है, नाक जाम होने पर भी ये बहुत लाभकारी है। तो इसका उपयोग आप अवश्य करें। इसका प्राइस आपको 118 रुपीज है। हाँ, एक बात और ध्यान देने वाली है, इसका एक्सपायरी डेट जो कि यहाँ मेंशन होता है, इसे आप अवश्य देख लें। बिना एक्सपायरी डेट देखे कोई भी मेडिसिन, सिर्फ वेनाडिल ही नहीं, कोई भी मेडिसिन विदाउट एक्सपायरी डेट देखे आप उसे परचेज न करें। देख ले कि ये एक्सपायर कब कर रहा है, कितने समय है मेरे पास, तभी परचेज करें। मेरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।